Hello and good morning, guys. Welcome to day 178 of our daily vlogging. And yes, आज मैं बस just अभी freshen up हुआ हूँ. And it's a throat infection right now, guys. मेरा पता नहीं धीरे धीरे हो रहा है and आ रहा है थोड़ा दवाइयों से भी, but इतना अभी तक रिकवरी नहीं आई है. आज भी थोड़ा थोड़ा सा मेरा खांसी रुक ही नहीं रही है, नॉन स्टॉप आ रही है. आई एम ट्राइंग हार्ड टू स्पीक ऑल्सो. सो यस, बस अभी थोड़ा सा रेस्ट ले लेते हैं, देखते हैं व्हाट्स द डे बी होल्ड एंड थोड़ा सा कुछ भी प्रोडक्टिव करते हैं. मिलते हैं जल्दी गाइस, सी यू वेरी सून. मैंने थोड़ा सा टर्मरिक हॉट वाटर वार्म वाटर भी पी लिया है एंड थोड़ा सा मैं बस कर रहा हूँ सारे घर की डिजीनेस के. And yes, I am just trying to recover myself as soon as possible. And बस चलिए देखते हैं, आज रेस्ट डे होगा सो होपफुली कुछ करने का मतलब एनर्जी तो ठीक है बट विल नहीं रहेगा. सो लेट्स सी एंड लेट्स आवर बॉडी होल्ड्स द रेस्ट एंड जस्ट कीप द डे गेटिंग रेस्ट. सी यू. सो गाइस वेलकम एंड मैं आपको ये चना दिखाता हूँ. इट्स ड्राई ग्राम्स. आई एम जस्ट ईटिंग राइट नाउ एंड काफ़ी थोड़ा सा आराम मिलता है इससे. बुने हुए चने. यस, काम भी शुरू है गाइस. जस्ट वर्किंग राइट नाउ. सो या चलिए थोड़ा सा हमारा जो पेंडिंग वर्क है वो फिनिश करते हैं. See you in the moment, guys. Very soon. So guys, अभी जस्ट मैं बाहर होके आया हूँ. मेरा फ्रेंड आया था सो वी बॉट जस्ट सेट टुगेदर एंड थोड़ी पहले की मास्टर्स के टाइम की बातें हुई एंड हियर विराज इज प्लेइंग. चलिए दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को पहले. हियर इज यहाँ पे विराज खेलते हुए. Viraj, what are you doing? Huh? थकी क्यों ने? नहीं खाई को भाई. और गाइस विराज की मस्ती अभी तक रुक नहीं रही है. इट्स 11:30 in the night right now and still he is just in his joyful moment. चलिए विराज की तो मस्ती रुकने से रही गाइस. एंड बस आज का दिन की बात करूँ, खांसी काफ़ी इम्प्रूवमेंट हुई है. मैंने और मेडिसिन ऐड कर ली है एंड यस आई एम जस्ट इम्प्रूविंग राइट नाउ. लेट्स सी कल क्या रहता है गाइस, तबीयत कैसी रहती है देखते हैं. होपफुली अच्छी रहे, बस यही होप है. एंड यस जस्ट अभी आया फ्रेंड को मिल के एंड अभी जस्ट मेडिसिन ली जस्ट राइट नाउ. एंड यस आज था वर्क वीक लास्ट डे एंड हमने घर से ही थोड़ा सा हमारा जो काम पेंडिंग था वो फिनिश अप कर लिया दिस वीक का. एंड यस बैठे थे साथ में सभी एंड कल जाना है गाइस ओपनिंग में. सो यस मिलते हैं कल सुबह जल्दी. होपफुली आई विल शो यू इन द व्लॉग एंड लेट्स सी एंड मीट इन द नेक्स्ट व्लॉग. बस चलिए अभी मैं फ्रेशन अप हो जाता हूँ एंड विराज की भी मस्ती रुक नहीं रही है. देखते हैं, चलिए खेलते हैं उसके साथ थोड़ी देर एंड देन
लेट्स स्लीप अर्ली गाइस. रोज लेट हो रहा है अभी फिलहाल तो क्या करें अभी. यू नो माय नेफ्यू जस्ट केम home for a week, and for that we will just stay awake and play with him as much time as we could. And yes, चलिए मिलते हैं. विराज, हाय. हाय. क्या कर रहे हो आप? બાકી લઉં છું. કોના માટે? મારી માતા. હે? મારી માતા. કોની માટે? મારી માતા. શું કરીશ લાકડીનું? આમ તો લાન તાલા. કેમ? કેવી રીતે ચલાય? એવી રીતે કેવી રીતે ચલાય? ઓહો, બિગ લાકડી. મોટી લાકડી છે. હા, દેખાય છે. કેટલી મોટી છે? જો. ઓહો, બહુ મોટી છે. કેટલી. હાય ગાઈસ. હાય ગાઈસ. હે? હાય ગાઈસ. હાય ગાઈસ કર દો અહીંયા એક વાર. હાય ગાઈસ. તે જોયા વ્લોગ્સ મારા? હે? હા. મમ્મા भी कॉपी कर रही है. यस. પછી શું કહેવાનું? આપણે અહીંયા આવ્યા છે એમ બોલવાનું. ક્યાં આવ્યા છીએ? વાવ. હે? વિજયનગર. વિજયનગર આવ્યા છીએ કે ધનલાજનગર? એ અંધારામાં. મેં તો મોટી લાકડી લઈ લઉં મમ્મી. હા, જોજે વાગી નહીં જાય. સાઈડ પર રાખજે લાકડી. આગળ નહીં રાખ, પેટ પાસે. આમ આ બાજુ રાખવાનું, આ બાજુ સાઈડમાં રાખવાની. હા, એટલે તન જોઉં તનમાં. તનમાં જોવે પણ પછી સાઈડમાં રાખવાની દીકરા લાકડી. અહીંયા રાખો ને. ક્યાં રાખું? અહીંયા. હા, તો રાખી મૂક. સીધી મૂકી દે એટલે રહી જાય. નીચે રાખ. નીચેથી નીચે જો ક્યાં ઊંચું મૂક્યું તે જો અહીંયા છે. નીચે રાખ, કટની નીચે. હા, ક્રોસમાં રાખ જરાક. બસ આ રહી ગઈ. રહી ગઈ ને? દેખો. વેરી ગુડ. બાય બાય ગાઈસ. देखी कितना. ओके चलिए गाइस, विराज ने तो बाय कह दिया अभी एंड ही इज जस्ट अबाउट टू स्लीप. કઈ કેવું છે તારે? ના ના. શું કેવું છે? કોઈ નહીં કહું. મને કઈ ગાઈસ જ કેવું. હે બાય શું? ગાઈસ. देखी कितना. અહીંયા જોઈને શું કહેવાનું? स्वीट नाइट, गुड नाइट एंड विराज इज अबाउट टू स्लीप. गुड नाइट गाइस. सो गाइस बस अभी जस्ट विराज को सुला के मैं आया हूँ एंड बस तब उसने गुड नाइट कह दिया था एंड जस्ट राइट नाउ ही जस्ट स्लेप्ट एंड इट्स 12:30 राइट नाउ. और बस चलिए आज का दिन भी यहीं पे समाप्त होता है एंड यहाँ का व्लॉग भी. सो आज के व्लॉग को गाइस यहीं पे एंड करना होगा एंड मिलते हैं कल के नए व्लॉग में. तब तक के लिए अपने हेल्थ का ख्याल रखें गाइस. टेक केयर ऑफ योर हेल्थ, टेक केयर ऑफ योर फैमिली गाइस, टेक केयर ऑफ योर लव्ड वंस, बी विथ योर क्लोजेस्ट वंस. Self love above all, spread love, spread kindness and yes, that was it. So yeah, मिलते हैं कल के ब्लॉग में जल्द ही एंड तब तक के लिए इट्स गुड नाइट, गुड बाय एंड टेक केयर गाइस. See you very soon in the next vlog.